डॉक्टर साहब क्या हुआ मेरी वाइफ को? ये कुछ खा नहीं रही है इसलिए इन्हें चक्कर आ गए थे। आप खाना क्यों नहीं खा रहे हो? मैं नहीं खा सकती, आज करवा चौथ है। देखा दोस्तों कितना प्यार करती है मुझसे। अरे बेबी खा लो, मेरी बहुत लंबी उम्र है। एक बार में समझ में नहीं आता क्या? अरे बहन की ल... देखा मैंने बोला था ना कुछ नहीं होगा। देखा दोस्तों डॉक्टर साहब